नमस्कार साथियों, जय सिया राम। ये बच्चा कल रात को हमें ट्रीटमेंट के लिए कॉल से मिला है और उसकी हालत बहुत ख़राब है। वो जल गया है पूरा। उसको क्रैकर्स की वजह से या साइलेंसर की वजह से ये हुआ है वो पता नहीं चल रहा है, लेकिन उसकी बेसिक ट्रीटमेंट हो चुकी है एंड वी होप फॉर हिज बेटर रिकवरी। वी रिक्वेस्ट ऑल द ह्यूमन बीइंग्स कि अपने एन्जॉयमेंट से किसी और को इंजरी ना हो, वो भी ध्यान रखें। कीप सपोर्टिंग अस। जय सिया राम।